अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। सर्दी के मौसम में बच्चे और बड़े दोनों की सेहत मुतासिर होती है और नज़ला ज़ुकाम की शिकायत रहती है। इसके साथ बुखार भी रहता है। यूँ सर्दी का पूरा मौसम बीमारी में गुजर जाता है। अगर ऐसी सूरत हाल हो, नज़ला ज़ुकाम से छुटकारा पाना मुश्किल हो जाए तो हर्बल चाय बना लें और फौरी तौर पर नज़ला ज़ुकाम से छुटकारा पाएं। ये हर्बल चाय नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश, फ्लू और सर्दी में बहुत मुफीद रहेगी। इस हर्बल चाय को किस तरह बनाना है ये भी बता दूं। 1 कप पानी बॉयल करें। जब पानी बॉयल हो जाए तो उसमें काली मिर्च पाउडर 1 चुटकी, दालचीनी पाउडर 3 चुटकी और शहद बड़ा चम्मच यानी टेबल स्पून 1 बड़ा टेबल स्पून शहद मिलाकर हर्बल चाय बना लें। ये हर्बल चाय दिन में 3 बार पी सकते हो। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके इस्तेमाल से फौरी फ़ायदा पहुंचेगा। ये हर्बल चाय छोटे बच्चों और घर के बड़े अफराद दोनों के लिए है, इसलिए घर के सारे अफराद इसको पी सकते हैं और जल्द ही नज़ला ज़ुकाम, गले की खराश और बुखार से छुटकारा पा सकते हैं। इसके इस्तेमाल से न सिर्फ नज़ला ज़ुकाम से निजात मिल जाएगी बल्कि इससे होने वाले बुखार से और गले में जो खराश होती है उससे भी निजात मिल जाएगी। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। दिन में 3 से 4 बार इसको बनाकर पी सकते हो। बहुत आसान इलाज है। घर के छोटे बड़े सारे अफराद इसको पी सकते हो। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।